नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर तरुण और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जिसको सभी लोग जानते हैं, उस प्लांट को सभी लोग जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सिंपली एक पेड़ होता है जिसको लिप्टिस बोलते हैं और इसको सभी लोग जानते हैं लिप्टिस को। इससे हमारे होम्योपैथिक में एक मदर टिंचर बना हुआ है यूकेलिप्टिस ग्लोबस के नाम से। ये मदर टिंचर फॉर्म में भी आता है और ये पोटेंसी फॉर्म में भी आता है। दोस्तों, इसका काफ़ी अच्छा एक्शन हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम ऑर्गन पे है, मतलब इसका काफ़ी अच्छा एक्शन हमारे फेफड़ों पे है। साथ साथ में इसको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है जॉइंट्स पेन में, अर्थराइटिस में इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो सबसे पहले रेस्पिरेटरी में जहाँ पे बलगम अटका हुआ है, खड़खड़ वाली खांसी है, फेफड़ों में इन्फेक्शन भरा हुआ है, साथ में बुखार भी है, बलगम भी आ रहा है और नाक के पीछे बलगम गिर रहा है, सो रहे हैं या जाग रहे हैं तो मुंह से साए साए की आवाज़ आ रही है, तो ये सारे लक्षण हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम में इन्फेक्शन हो चुका है। में अगर हम इस दवाई की बात करते हैं, इसका एक्शन हमारे रेस्पिरेटरी पे है। इसका एक्शन ये है, उसको हम दवाई को लेते हैं गर्म पानी में डाल के, तो ये हमारे बलगम को जो जमा हुआ है उसको बाहर निकालना शुरू कर देती है। जितना बलगम बनता है ये उसको सारा बाहर निकालती है और नए बलगम को बनने से रोकती है। इसका एक्शन काफ़ी अच्छा इस सिस्टम पे है। तो दोस्तों, इसका नाम है यूकेलिप्टिस ग्लोबस और ये मदर टिंचर है। इसको लेने का तरीका है 10-10 बूंदे दिन में 3 बार, आधे कप गर्म पानी में खाना खाने के बाद। तो जिन लोगों को काफ़ी दिन से खांसी है और वो काफ़ी कुछ ट्राई कर चुके हैं, वो ये होम्योपैथी मदर टिंचर लें और इसको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से परामर्श करके ही आप ये मदर टिंचर शुरू करें। दूसरा एक्शन इसका अर्थराइटिस पे है, मतलब जोड़ों में दर्द जिनको रहता है, तो वहाँ पे जहाँ पे सूजन आई हुई है, जॉइंट्स लाल हैं, सर्दियों में ज़्यादा परेशानी होती है या चावल खाने से उनके जॉइंट सूज जाते हैं, तो वहाँ पे भी ये मदर टिंचर काफ़ी अच्छा एक्शन है। और इस मदर टिंचर को लगाया भी जाता है जैतून के तेल में मिला के। दूसरा काम इसका है कि आप जैसे आपके जॉइंट्स में स्वेलिंग है तो आप जैतून का तेल लें, 2 चम्मच उसमें अपना ये मदर टिंचर डालें और जहाँ पे आपको दर्द है, जिस जॉइंट में आपको दर्द है, वहाँ पे उस तेल को हल्का गुनगुना करके आप इसकी मालिश करें। ये मालिश रोज़ करनी है, साथ में ये मदर टिंचर पीना भी है और इसको पीना है 10 से 15 बूंदे 3 बार गर्म पानी में खाना खाने के बाद। तो इसका एक्शन काफ़ी शॉर्ट है, शॉर्ट पीरियड में अपना एक्शन दिखा देती है कि 1-2 खुराक आप लेंगे तो इससे आराम मिलना शुरू हो जाएगा। जिन लोगों को काफ़ी नज़ला रहता है, नाक में बलगम भरा हुआ होता है, निकल नहीं पाता है, तो वो लोग भी ये दवाई ले सकते हैं, क्योंकि हमारे शरीर में बलगम जमा हुआ है तो ये उसको बाहर निकालने का काम करती है। तो दोस्तों, ये थी शॉर्ट वीडियो लिप्टिस के बारे में या यूकेलिप्टिस होम्योपैथी के बारे में।